हेलो एवरीवन, पूनम शर्मा कुकिंग में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे सूजी मेथी की मुठिया, जो खाने में बहुत ज्यादा स्वादिष्ट भी होती है और आसानी से बन भी जाती है और क्रिस्पी भी बहुत ज्यादा होती है। आप कभी भी इसको बना के खा सकते हैं स्नैक के रूप में। सुबह की चाय हो या शाम को आप चाय पी रहे हो तो उसके साथ आप कभी भी बना के खा सकते हैं, फटाफट बन जाती है। तो आइए बनाने से पहले हम देख लेते हैं हमें कितने सामान की आवश्यकता है। ये मैंने आधा कटोरी मेथी ले ली है, इसको मैंने छोटा छोटा चॉप कर लिया है। ये हींग ले लिए हैं, ये दरदरा मैंने एक हरी मिर्च कूट ली है। ये जिंजर गार्लिक का पेस्ट है 1 चम्मच। ये थोड़ा सा हरा धनिया है और ये मैंने थोड़ी सी 1 चम्मच मूंगफली ले ली है, इसको मैंने दरदरा कूट लिया है। और 1 चम्मच मैंने चीनी ले ली है और 1 कटोरी मैंने बारीक वाली सूजी ली है। आप कोई सी भी सूजी ले सकते हैं। और ये मैंने कुकिंग ऑयल लिया है और 1 चम्मच मैंने दही लिया है। ये नॉर्मल दही है, खट्टा दही नहीं है। और नमक है और हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर और ये जीरा और ये पानी। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। तो हम सबसे पहले इसमें सूजी को अच्छी तरह से सभी मसालों के साथ मिक्स कर लेते हैं। तो इसमें डालेंगे, दही भी डाल देंगे और ये मेथी भी डाल देंगे, हरी मिर्च, जिंजर गार्लिक पेस्ट, हरा धनिया, मूंगफली, शुगर हम इसलिए डाल रहे हैं कि शुगर डालने से इसका अच्छा बहुत टेस्ट आता है। अब इसमें हम हींग डालेंगे, 1 पिंच हींग, मसाले डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी कलर के लिए, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच धनिया पाउडर और 1 चम्मच चिली फ्लेक्स। मिर्ची आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। सभी को मिक्स कर लेंगे और 2 से 3 चम्मच कुकिंग ऑयल। ऑयल चढ़ा देते हैं गर्म होने के लिए। गैस ऑन करते हैं। अब हम हाथ से मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे बस। हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। दोनों हाथों में लगा के अच्छी तरीके से। फिर हम मुठियां बना रहे हैं तो मुट्ठी में बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। इसी तरीके से हम सारी मुठियां बना लेंगे। तो ये देखिए हमारी ये मुठियां हमने बना ली हैं इसी तरीके से। अब हम इनको डीप फ्राई करेंगे। आप शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, एप्पल मेकर में भी बना सकते हैं, लेकिन जो डीप फ्राई करने में जो इसका टेस्ट आता है वो बहुत ज्यादा स्वादिष्ट होता है। तो आइए इसको डीप फ्राई करते हैं। हमारा तेल गर्म हो गया है और ऊपर भी आ गया है। तो अब हम इसके अंदर मुठियां डालेंगे। एक साइड से सीख गई है, दूसरी साइड से भी सेक लेते हैं पलट पलट के अच्छी तरह। ये फटाफट बन के तैयार हो जाती है। आप मुठिया के अंदर काजू भी डाल सकते हैं, बादाम भी डाल सकते हैं, या और कोई वेजिटेबल है वो भी डाल सकते हैं, मशरूम भी डाल सकते हैं। जो भी आपको और आपके बच्चों को पसंद हो वो डाल सकते हैं। बहुत ज्यादा टेस्टी लगती है। आप अपने बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं। अगर या कोई आपके घर में अचानक से कोई गेस्ट आ गए हैं तो उनको भी बना के फटाफट बना के खिला सकते हैं।
तो ये मोठिया बहुत ही ज्यादा आसान है और फायदेमंद भी है। मेथी तो मेथी का सीजन भी है, सर्दियों में तो मेथी बहुत ज्यादा फायदेमंद होती है। तो आप जरूर बना के खिलाएं। सुबह भी अगर आप चाय बनाते हैं तो उसके साथ फटाफट बन के तैयार हो जाती है। ये देखिए हमारी मोठिया सीख गई है। अब हम इनको निकाल लेते हैं। हमारी ये सूजी मेथी की मोठिया एकदम बनके तैयार है। ये जो रेसिपी है बहुत आसान है, आप फटाफट इसको बना सकते हैं और घर में सभी को बना के खिला सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो जरूर मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ। ओके, बाय बाय।